हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है डी के स्टडी हेल्प पर। दोस्तों, CBLU भिवानी में जो वैकेंसी निकली थी क्लर्क की पोस्ट के लिए, तो क्लर्क की पोस्ट के लिए जो फ़िलहाल जो है टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो जिन भी कैंडिडेट ने क्लर्क की पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किया था CBLU में, उनके लिए गुड न्यूज़ है। आप देख सकते हो, It is for the information of all concerned that Chaudhary Bansilal University Bhiwani will hold computer typing test as per criteria given below and earlier notified for the post of clerk in the टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्सटाइल एंड साइंसेज। तो दोस्तों, आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो होगा TIT भिवानी में। ठीक है दोस्तों, कब से कब तक होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आपका जो टाइपिंग टेस्ट है 11 दिसंबर से जो है टाइपिंग टेस्ट शुरू हो जाएंगे और 11 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर तक जो है टाइपिंग टेस्ट चलेंगे। ठीक है दोस्तों, रोल नंबर आप देख सकते हो, जो स्टार्टिंग है 11 दिसंबर से हैं 9,23,101 से लेकर 9,23,304। इनका होगा 11 दिसंबर को पहली शिफ्ट में 2 बजे से लेकर 3 बजे तक दोपहर को, और इनको पहुंचना पड़ेगा 1 बजे यानी कि 1 घंटा पहले। और अगला है 9,23,305 से 9,23,508। इनका भी होगा 11 दिसंबर को ही सेकंड शिफ्ट में 4 बजे से लेकर 5 बजे तक, और इनको पहुंचना है 3 बजे। यानी कि आपके टाइपिंग टेस्ट जो होगा उससे आपको 1 घंटा पहले आपको सेंटर पर पहुंचना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अब बहुत से कैंडिडेट ये सोच रहे होंगे कि हम रोल नंबर कैसे चेक करें कि हमारा किस डेट को है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। रोल नंबर भी आपके आए नहीं है, आप देख सकते हो। द एडमिट कार्ड विल बी अवेलेबल ऑन द यूनिवर्सिटी वेबसाइट www.cblu.ac.in शॉर्टली। तो आपके जो एडमिट कार्ड है जल्दी ही CBLU की साइट पर डाल दिए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अभी जो है एडमिट कार्ड नहीं आए। जैसे ही आपके एडमिट कार्ड आएंगे, आप जो है ये जो शेड्यूल दे रखा है अपना रोल नंबर के हिसाब से आप चेक कर लेना कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो किस डेट को होगा। ठीक है दोस्तों, तो जैसे ही एडमिट कार्ड आएंगे मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और इसमें आगे जो है कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, ये भी आप पढ़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। टाइपिंग टेस्ट जो आपका है 11 दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगे, 11 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर तक, यानी कि 6 दिन तक जो है आपके टाइपिंग टेस्ट चलेंगे। तो अब जो है आप अपनी तैयारी एक बार, अगर आप कंटिन्यू कर रहे हैं, अगर नहीं करें तो फिलहाल तैयारी अपनी शुरू कर दीजिए टाइपिंग के लिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। आगे भी इसी तरह की इन्फॉर्मेशन टाइम पर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।